अक्सर लोग पूछते हैं कि सच्चा प्यार कौन करता है, लड़का या लड़की। आज वादा करता हूँ कि दोबारा ये सवाल नहीं दोहराना पड़ेगा। वीडियो पूरा देखना, क्योंकि आधी अधूरी जानकारी से अगर चलोगे तो जिंदगी में सुहा होना निश्चित है। मैं इसे एक कहानी के रूप में समझाता हूँ। एक चिड़िया थी और एक चिड़ा था। दोनों ही पास पास के पेड़ में रहते थे। दोनों में प्यार हो गया। दोनों एक ही पेड़ में रहने लगे। दोनों का प्यार धीरे धीरे और ज्यादा बढ़ गया। एक दिन चिड़िया बोली, तुम मुझे छोड़कर उड़ तो नहीं जाओगे? तो चिड़ा बोला, जब मैं उड़ जाऊं तो मुझे पकड़ लेना। चिड़िया बोली, मैं तुम्हें पकड़ सकती हूँ पर तुम्हें फिर से पा तो नहीं सकती। ये सुनकर चिड़ा की आंखों में आंसू आ गए और उसने अपने पंख को काट दिया और बोला, अब हमेशा हम साथ में ही रहेंगे। ऐसे ही काफी दिन गुजर गया। एक दिन जोरों से तूफान आ गया। चिड़िया उड़ने लगी। ये देखकर चिड़ा बोला, तुम उड़ जाओ, मैं नहीं उड़ सकता। चिड़िया, अच्छा अपना ख्याल रखना, ये कहकर उड़ जाती है। जब तूफान थमा तो चिड़िया वापस आती है और देखती है कि चिड़ा मर चुका था। चिड़िया रोने लगती है और फिर उसकी नजर पड़ती है एक डाली पे जिसमें लिखा था, काश वो एक बार भी कहती कि मैं तुम्हें छोड़कर नहीं जा सकती, तो शायद मैं तूफान आने से पहले नहीं मरता। इस कहानी का मतलब यही है कि प्यार तो हर कोई करता है, लेकिन सच्चा प्यार वही होता है जो निस्वार्थ होकर आपसे प्यार करे और मुश्किल वक्त पे आपका साथ दे। वही सच्चा हमसफर और वही सच्चा प्यार होता है। याद रखना, लड़का हो या लड़की, जो निभा सके वही सदा बहार होता है। अगर आपको समझ में आ गया हो तो अपना फीडबैक जरूर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना और अपने प्यार का ख्याल रखना। मोटिवेशन हिंदी।